अस्सलाम वालेकुम, मैं रूबी फूड सीक्रेट्स की जानिब से आपको वेलकम करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरी आज की रेसिपी है मुतंजन। हम अक्सर जो है वो शादियों में मुतंजन खाते हैं जो कि बहुत ही मज़े के लगते हैं। आप बहुत आराम से घर पे भी मुतंजन बना सकते हैं। मैं आपको बहुत ही आसान रेसिपी बताने वाली हूँ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, चावल मैंने 90% बॉयल किए और इसमें मैंने 3-4 लौंग डाले थे और कुछ भी नहीं डाला था। 3 कप चावल है मेरे पास जो कि 1 घंटा पहले मैंने भिगोए थे। देखिए, मेरे पास कलर्स हैं ग्रीन, रेड और ऑरेंज, और मैंने 2 टेबलस्पून ईच कप में मैंने पानी का डाला हुआ है। ये मेरे पास है ग्रीन कलर, ये देखने में मस्टर्ड है बट ये ग्रीन कलर है। इसको मैं 2 टेबलस्पून पानी में ये मैं डाल दूंगी और इसको मिक्स कर लूँगी कलर को। देखिए, ये ग्रीन कलर है और कलर जो है वो मैंने लिए बहुत ही थोड़ा सा, 1/4 टीस्पून कलर लिया मैंने। और ये रेड कलर है, रेड कलर को भी मैं ऐसे मिक्स कर लूंगी। और ये ऑरेंज कलर है, देखिए 1 टेबलस्पून है ये मेरे पास। ये राइस का मैं लूँगी 1 टेबलस्पून और सब 1-1 कप में मैं डालती जाऊँगी। 1 टेबलस्पून, 1 टेबलस्पून, इसको मिक्स करके साइड पे रख दूँगी। ये देखिए, तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं मुतंजन बनाना। देखिए, फ्लेम मैंने मीडियम पे रखा हुआ है और मेरे पास 1 कप देसी घी है, ये मैं पैन में डाल दूंगी। मैं 3 कप चावल के हिसाब से ये बना रही हूँ। चार सब्ज इलायची है मेरे पास, ये भी मैं इसमें डाल दूंगी। सेम पैन में मैं अपने बॉइल्ड राइस जो मैंने किए हुए थे ये मैं डाल दूंगी। हल्का सा मिक्स कर लूंगी मैं। कप चावल है और मैं इसमें 3 कप चीनी डाल रही हूँ और ये बिल्कुल बैलेंस मीठा होता है, आप अपने हिसाब से डालें। इसमें मैं चीनी डाल के और इसको कवर करके थोड़ी देर 5 से 10 मिनट के लिए चीनी को मेल्ट होने दूंगी। फ्लेम अपनी मीडियम पे रख दूंगी। ये देखिए, ऑलमोस्ट 5 मिनट्स गुजर गए हैं, हमारी शुगर अच्छी तरह से मेल्ट हो गई है। अब इसका ये पानी थोड़ा सा ड्राई होने देंगे। इसमें मैं थोड़ी सी ड्राई फ्रूट भी डाल देती हूँ। कोकोनट है मेरे पास, ये डाल देती हूँ। अशरफिया, कैशू नट्स,
raisin, almonds, pistachio, coconut, तो मिक्स कर देते हैं। थोड़ा सा इसको पानी ड्राई होने दूंगी। ये देखिए जो फूड कलर हमने रेडी किया था ना, ये भी मैं इसमें डाल दूंगी दम से पहले। वन टेबल स्पून केवड़ा है मेरे पास, ये भी मैं इसमें डाल दूंगी खुशबू के लिए। खोया 1 कप के करीब है। दम वाली फ्लेम पे करके और तकरीबन 20 मिनट्स के लिए मैं इसको दम दे दूंगी। दम दिए हुए तकरीबन 20 मिनट्स हो गए। मैं चेक करती हूँ क्या पोजीशन है। खुशबू बहुत मज़े की आ रही है। रेडी हो गए। मैं आपको प्रेजेंटेशन करके दिखाती हूँ। फ्लेम ऑफ कर देती हूँ। देखिए गार्निश के लिए हम लोग जो है वो डिफरेंट किस्म की आप कलरफुल सी मिठाई जो है वो आप इसके साथ रख सकते हैं। कोई भी, ये चमचम मैं रख रही हूँ। ये मेरे पास ये छोटे साइज के चमचम भी हैं, ये इसको भी मैं कलर देने के लिए ऐसे थोड़े से almonds, देखिए माशाल्लाह शादियों वाले मुतंजन लग रहा है ना। और ये कितनी मैंने आपको आसान रेसिपी दी है और इसका टेस्ट बिल्कुल वैसा है। आप ज़रूर ट्राई करना, मैं आपको ट्राई करके भी बताती हूँ। देखिए कलर सारे आए हैं, ग्रीन, रेड एंड ऑरेंज, सारे कलर्स आए हैं इसमें। बहुत ही ज़बरदस्त, हर चीज़ का इतना बैलेंस, मीठा इतना बैलेंस है, बिल्कुल हर चीज़ परफेक्ट है। इसमें देसी घी का भी बहुत अच्छा खुशबू आ रही है, फिर केवड़ा की भी ज़बरदस्त।
आप ऐसे समझ लें कि आप शादियों में खा रहे हैं। आप ज़रूर ट्राई करना और मुझे फीडबैक भी देना है। और अगर आपको मेरी ये वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।